हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आप सभी को राम राम और राधे राधे। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे, अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। और आज हमारा ब्लॉग है बारिश के ऊपर, मिनी ब्लॉग है। और आज बारिश पड़ रही थी तो हमने सोचा कुछ बाहर जाने का तो है नहीं, और सोचा आज घर पे ही छोटी सी मिनी ब्लॉगिंग कर लें, क्योंकि ऐसे मौसम में आदमी कहाँ जाए और कहाँ की लोकेशन पर, क्योंकि ऐसे लोकेशन पे कहीं नहीं जा सकता। जो आज बारिश है कहीं नहीं जा सकता ऐसे में। और आशा करता हूँ आप लोग मुझे सभी देखेंगे और लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे। छोटी सी मिनी ब्लॉगिंग है, ऐसा कुछ नहीं है, और सभी प्यार दें। बारिश कम हो चुकी है, तो उम्मीद करते हैं बारिश और अच्छी पड़नी चाहिए, क्योंकि बारिश है यहाँ पे। हालांकि काफ़ी जगह बहुत ज़्यादा बारिश का दिखता है, तो पानी पर यहाँ पे काफ़ी बाढ़ भी या वो पानी और गंगा भी पानी पड़ी है, खाद तो डला पड़ा है, तो पानी की तो ज़रूरत है ही है। और भी बेहतरीन बारिश पड़नी चाहिए। ये देखिए काफ़ी अच्छी बारिश है। देखिए दोस्तों बारिश का नज़ारा।